So we are now going to discuss about the binary semaphore. As the name suggests that the semaphore will be taking only two values. The semaphore will either be taking a one value or it will be taking a zero value. Now you should also remember at this point of time that a semaphore can be implemented with the busy waiting solution and it can be implemented without busy waiting also. So what we are discussing at this point is without busy waiting solution. So busy waiting is not required in case you are not getting the critical section at the moment. You should wait at some place, and then when the critical section will be free, you will be woken up to get into the critical. So the binary semaphore, I again repeat, is a semaphore that can take a value 1 or 0. Earlier we have studied the counting semaphore, in which the semaphore can take the value any semaphore can take the any value, any positive value and any negative value. The positive value or initialized positive value tells you that how many processes can enter the critical section at the same time. The negative value after executing some of the P operations or the V operations tells you that how many processes are blocked and are there in the queue. Okay, so this is the binary semaphore. Here in this solution or the binary semaphore solution, हम क्या कह रहे हैं कि हमारे पास एक enumeration variable है जो कि केवल दो value ले सकता है 0 and 1. ठीक है, तो enumerated value हमारे पास value नाम का एक variable है जो कि दो ही चीजें ले सकता है, या तो 0 या तो 1 ले सकता है. एंड वी हैव अ क्यू ऑल्सो, जो भी प्रोसेस ब्लॉक होंगे जिनको क्रिटिकल सेक्शन करेंटली नहीं मिल पाएगा उनको हम एल नाम के क्यू में रखते रहेंगे. Now let's go to the down. Down is what? Down is executed when we require the execution to the critical section. So down is performed only to check if the critical section can be allowed the moment or not. So down operation में हमने क्या किया कि एक semaphore value s ले लिया जो कि binary semaphore value है, और ये इसकी जो value है वो या तो 0 हो सकती है या 1 हो सकती है. तो ये बी सेमाफोर का जो स्ट्रक्चर आपने बनाया है, स्ट्रक्चर के वेरिएबल्स को आप कैसे एक्सेस करेंगे? अगर एस नाम का वेरिएबल है तो इसकी वैल्यू को आप एक्सेस करेंगे एस डॉट वैल्यू से, और इसके क्यू को आप एक्सेस करेंगे एस डॉट एल. आपको पता होगा कि कोई भी स्ट्रक्चर वेरिएबल होता है तो उसके एलिमेंट्स को हम कैसे एक्सेस करते हैं, विद द हेल्प ऑफ द डॉट वैल्यू, सॉरी विद द हेल्प ऑफ अ डॉट. सो नाउ व्हाट हैपेंस इन द डाउन, इन केस द वैल्यू ऑफ सेमाफोर इज 1, so that means the critical section can be allowed. Value of 1 means critical section can be allowed. This is a positive value. So make its value 0 and enter the critical. Okay. If the value of semaphore is 1, then value of semaphore is made to 0. It is something like calling as s dot value minus minus, as we were doing in the counting semaphore. यही हमने किया है यहाँ पे. अगर 1 थी value तो उसको हमने 0 कर दिया. Okay. And in case the value is not 0, so the value is not 1, इसका मतलब क्या है कि value 0 होगी. तो अगर value 0 है तो उस केस में हम क्या कर रहे हैं कि प्रोसेस को क्यू में डाल दे रहे हैं. ठीक है, तो गिवन प्रोसेस को हम क्यू में डाल दे रहे हैं. क्यू कौन सा हमारा? एस डॉट एल. और ये कह रहे हैं कि इस प्रोसेस को हमने स्लीप मोड में भेज दिया. वी हैव सेंट दिस प्रोसेस इन द स्लीप मोड. सो वंस अगेन ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट दिस डाउन इज डूइंग. इफ द वैल्यू ऑफ द सेमाफोर इज 1, इट मींस दिस इज पॉजिटिव. You have to allow the critical section execution. But before allowing the critical section execution, you should make the value of the semaphore as 0, such that no other process can enter the critical. So it is similar to saying that we have performed a decrement of the semaphore value as we were doing in the counting semaphore. But if the semaphore value is not 1, it is 0, you have to put the process in the queue and send it to the sleep mode. Whenever the critical section will be free, this process will be woken up. So this is the down binary semaphore. This is the down operation on the binary semaphore. Now, what happens in the up? Up means जब आप critical section को free कर रहे हैं तब आप up execute करें. So binary semaphore to this function. Let me erase all those annotation. Sir, ये put the process में क्या मतलब है? Sorry, line. So what happens in the up? In the up, if the queue is empty, okay, if the queue is empty, you don't have to do anything. You just have to set the value of semaphore as 1. So when would up process ko humne kab call kiya hoga ya up function ko humne kab call kiya hoga? Jabki koi ek process critical section mein hoga,
अगर कोई प्रोसेस क्रिटिकल सेक्शन में है तो सेमाफोर की वैल्यू जीरो होगी, सेमाफोर की वैल्यू जीरो है तो हम क्या करेंगे कि जीरो को हम वन कर सकते हैं सेमाफोर की वैल्यू, ताकि दूसरा प्रोसेस भी क्रिटिकल सेक्शन में एंट्री कर जाए। तो अगर सेमाफोर की वैल्यू सॉरी अगर क्यू हमारा एम्प्टी है तो हम सेमाफोर की वैल्यू को वन कर देंगे, अदरवाइज अदरवाइज का क्या मतलब है कि सेमाफोर की वैल्यू क्या है तभी हम सरोकार नहीं रखते हैं, बट केवल ये बात है कि कुछ प्रोसेसेस वेट कर रहे हैं क्यू में, डाउन ऑपरेशन उन्होंने परफॉर्म किया था तो क्यू में वेट कर रहे हैं। लेट्स से दोस प्रोसेसेस आर ए बी सी डी प्रोसेस, तो अगर ये चार प्रोसेस वेट कर रहे हैं क्यू में और सेमाफोर सॉरी ये जो क्यू है वो एम्प्टी नहीं है, तो हम क्या करेंगे इस प्रोसेस को क्यू से निकालेंगे और क्रिटिकल सेक्शन में भेज देंगे। ठीक है, एक बार फिर जब अप ऑपरेशन कोई परफॉर्म करेगा क्रिटिकल सेक्शन छोड़ते समय तो बी प्रोसेस को निकालेंगे और क्रिटिकल सेक्शन में भेज देंगे, एक बार और कोई अप ऑपरेशन परफॉर्म करेगा तो सी प्रोसेस को निकालेंगे और क्रिटिकल सेक्शन में भेज देंगे, एक बार और कोई प्रोसेस अप ऑपरेशन चलाएगा तो डी प्रोसेस को क्यू से निकालेंगे और क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूशन के लिए भेज देंगे। ठीक है, इन चारों प्रोसेसेस को निकालने के बाद क्यू मेरा एम्प्टी हो जाएगा। ठीक है, क्यू मेरा एम्प्टी हो गया, अब क्यू में कोई भी एलिमेंट्स, कोई प्रोसेस अगर क्रिटिकल सेक्शन छोड़ रहा है और वो अप ऑपरेशन परफॉर्म करता है उसके कोरस्पॉन्डिंग हम सेमाफोर की वैल्यू को वन सेट करते हैं। इन केस यू सी इट इन मोर डिटेल व्हाट हैज हैपेंड एक्चुअली, लेट्स से देयर आर फोर प्रोसेसेस जिनको क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट करना है। ठीक है, प्रोसेस आर 1 2 3 4, वी आर जस्ट नंबरिंग इट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। सो सेमाफोर की इनिशियल वैल्यू कितनी है, 1 है। सेमाफोर की जो इनिशियल वैल्यू है हमारी 1 है, और पहली बार 1 प्रोसेस ने डाउन ऑपरेशन चलाया या वेट ऑपरेशन चलाया, दोनों एक ही बात है, डाउन या वेट ऑपरेशन इसने प्रोसेस नंबर 1 ने चलाया। सेमाफोर की वैल्यू 1 है इसलिए हम सेमाफोर की वैल्यू को 0 कर देंगे और इस प्रोसेस को क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूशन के लिए भेज देंगे। सो प्रोसेस नंबर 1 इज देयर इन द क्रिटिकल सेक्शन, ओके, क्रिटिकल सेक्शन में प्रोसेस नंबर 1। नाउ 2 नंबर प्रोसेस को भी क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट करना है, इसने डाउन ऑपरेशन चलाया, जब इसने डाउन ऑपरेशन चलाया तो देखा कि सेमाफोर की वैल्यू 1 नहीं है बल्कि 0 है, तो हमने इस प्रोसेस को स्लीप मोड में भेज के इसको क्यू में भेज दिया, प्रोसेस नंबर 2 इज इन द क्यू। नाउ 3 नंबर प्रोसेस ने डाउन ऑपरेशन चलाया क्योंकि इसको भी क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूट करना है, इसने देखा कि एस की वैल्यू 0 है तो हमने इसको भी क्यू में भेज दिया, वेट इसको हमने स्लीप मोड में भेज दिया और क्यू में भेज दिया। देन 4 नंबर प्रोसेस है, उसने भी डाउन ऑपरेशन चलाया, उसने भी देखा कि एस की वैल्यू 0 है, सो दिस अगेन सेंट टू द क्यू इन दिस स्लीपिंग मोड। ओके, नाउ जो प्रोसेस नंबर 1 है वो क्रिटिकल सेक्शन फ्री कर देता है, प्रोसेस नंबर 1 अगर क्रिटिकल सेक्शन फ्री करेगा तो वो अप ऑपरेशन चलाएगा। अप ऑपरेशन के कोरस्पॉन्डिंग क्या है कि हमने चेक किया, देखिए अप ऑपरेशन में क्या हमने चेक किया कि क्या एस डॉट एल एम्प्टी है, एस डॉट एल इज नॉट एम्प्टी, इसमें कुछ एलिमेंट हैं, तो हम एक एलिमेंट को निकालेंगे क्यू से, मतलब 2 को निकालेंगे और 2 को हम भेज देंगे क्रिटिकल सेक्शन, आई विल सेंड द की 2 टू क्रिटिकल। फाइन, नाउ 2 प्रोसेस भी क्रिटिकल सेक्शन का एग्जीक्यूशन कंप्लीट कर लेता है, तो ये अप ऑपरेशन चलाएगा, अप ऑपरेशन में हमने फिर देखा क्यू को, क्यू एम्प्टी नहीं, क्यू में 2 प्रोसेस 3 4 है, तो 3 नंबर को हमने क्यू से निकाला और उसको क्रिटिकल सेक्शन के एग्जीक्यूशन के लिए भेज दिया। ठीक है, 3 नंबर प्रोसेस को हमने क्यू से निकाला और उसको क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूशन के लिए भेज दिया। नाउ 3 प्रोसेस भी कंप्लीट करता है, अगर 3 कंप्लीट करेगा तो 3 को भी हम क्रिटिकल सेक्शन से निकालेंगे और ये 3 वाला जो प्रोसेस है वो अप ऑपरेशन चलाएगा, अप ऑपरेशन के कोरस्पॉन्डिंग हम देखेंगे कि क्या क्यू एम्प्टी है, नाउ क्यू इज नॉट एम्प्टी, तो इस प्रोसेस को 4 नंबर प्रोसेस को हम यहाँ से निकालेंगे और क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूशन के लिए भेज देंगे। फाइन, तो 4 नंबर प्रोसेस जिसको क्रिटिकल सेक्शन एग्जीक्यूशन के लिए भेजा गया है वो जब एग्जीक्यूशन अपना फिनिश कर लेगा तो अगेन अप ऑपरेशन चलाएगा, जब वो अप ऑपरेशन चलाएगा तो हम देखेंगे क्यू की कंडीशन, सारे प्रोसेसेस क्यू से निकल चुके हैं, इसका मतलब कि क्यू एम्प्टी है, क्योंकि क्यू एम्प्टी है इसलिए आप सेमाफोर की वैल्यू को 1 कर दीजिए, एस की वैल्यू अभी तक 0 थी, अब आप इस एस की वैल्यू को 1 कर दीजिए सेमाफोर की वैल्यू को,